द्वारियाँ के मकाम पर दरिया नीलम। ये जो पुरसकून दरिया आपको नज़र आ रहा है, ये पुरसकून नहीं है। दरअसल ये यहाँ से बहुत गहराई में बहता है। इसके जो भंवर हैं, स्वाइरलिंग है, वो पीसफुल लग रही है, लेकिन ये इशारा कर रही है कि दरिया बहुत गहराई में बह रहा है। एक खूबसूरत नज़ारा द्वारियाँ पर।